तक रहेगा समोसे में आलू, तेरा रहूंगा ओ मेरी शालू। जब तक रहेगा सब। यार भाई धार शहर में रेल का पटरियों का काम तो चल रहा है, पर तुझे क्या लगता है कब तक ट्रेन निकल जाएगी यहाँ से? अरुण की शादी तक तो हो जाएगा यार। अरुण कौन है? अपने किसी दोस्त में अरुण तो किसी का नाम नहीं है। अरुण मेरे पोते का नाम होना है। नहीं तो कह रहा है, क्या पता विशाल की शादी तक हो जाए। विशाल कौन है? मेरा होने वाला पोता।